नासा ने हाल ही में एक साउंड रिलीज किया है और बताया है कि यह आवाज ब्लैक होल की है। इसे एक सैटेलाइट के जरिए रिकॉर्ड कर गया। नासा की सैटेलाइट से किया गया साउंड इंसान सीधे नहीं सुन सकता, इसे सुनने लग जाने के लिए साउंड वेव्स में बदला गया। तो चलिए उस आवाज को सुनते हैं, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे।